ओह माय गॉड, कितना बड़ा केकड़ा। तो चलो अब मैं इस केकड़े को मीना को दिखाती हूँ, वो खुश हो जाएगी। अरे मीना ये देखो। ओ भाई इसका तो कान काट दिया, ठीक नहीं लगी। अब ये अबे छुड़ा रीना रही की है बच्ची, अभी। क्या फेंक दिया मेरे ऊपर। ओ भाई देख के तो इसके मुंह में पानी आने लगा। अब अरे इसको मीना, ये बनाएगा। केकड़ा मैं तुम्हारे लिए अरे लाई हूँ। जिसको अच्छा जिसको तो अच्छा जल्दी लगे लाओ। वो चलो यार, वीडियो और अब मैं इस लाइक और केकड़े को सब्सक्राइब देसी करो, जुगाड़ में पकाती तभी हूँ। और हाँ, आप खाने लोग भी को चैनल को मिलेगा ये सब्सक्राइब दोनों भी केकड़ा। कर दो। अरे मीना ये देखो, केकड़ा ओ बन चुका भाई है। तो चलो हम पका लिया, खाते चोरी हैं। करके अरे लेके हाँ भाग रीना, रही है। अभी ओ भाई आती हूँ। देख अरे लो। मीना ये ले, इसको खाओ। अरे रीना ये तो देखने ओ में कितना भाई मस्त ये लग रहा कोई है। तो फिर हाथ ठीक है, खा मैं जा रहा रही है। हूँ घर। चलो ठीक है, इसको मैं खा वीडियो लेती अच्छा हूँ। लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें। ये लो, ये तो कठिन ही रहा, लाइक करो।